It is an honor to have Shri K.N. Govind Acharya Ji, a prominent social and political activist amongst us. We welcome you, sir. I request Dr. Nand Kishore Garg to felicitate our chief guest of the day, please. I request Professor M.K. Bhar, Director MAIMS, to welcome Dr. Nand Kishore Garg with a bouquet. I request Professor M.L. Goyal, Director General MAIT, to welcome Dr. P. Kanak Sabhapati. Professor Vijay Khurana to welcome Shri Deepak Karanjekar. I request Professor M.K. Bhatt to welcome Dr. R.K. Pillai, sir. The current international economic scenario proves the failure of both capitalism and socialism in solving the problem of developing countries. It has become imperative on our part to find alternate models of economic thinking. Various attempts have been made in the quest of building economic models based on Indian economic thinking. India has been fortunate to have economic thinking dating back to 5,000 years. However, further research is necessary in these areas to develop Indian economic thinking in a more systematic manner to be applied for formulating economic policies in macroeconomic management of the developing countries. It is with this objective that the present summit has been organized to explore the validity of previously held opinions. I now request Professor M.K. Bhatt, Director MAIMS, to deliver the welcome address. A very good morning to everybody present. My respects to the chief guest of the day, Mr. Govinda Acharya, a well-known figure in economic thinking. My respects to our founder chairman, patron and inspiration, Dr. Nand Kishore Garg ji, needs no introduction, and a thinker in his own capacity. My respects to Dr. P. Kanak Sabhapati ji, again a well-known figure, Professor Pillai, Professor M.L. Goyal, all these students present here. Why the need for economic summit? As a student of economics and having a different interpretation of things at times, and at times believing in what is going on, and at times taking things as routine, I sometimes feel that there is need of deliberations on whether the way we are pursuing, is it the right way or is it the wrong way. At least an introspection is definitely required. I would like to summarize these things in just a few minutes. From the childhood,
I have been listening the last shloka of Bhagavad Gita, which says, wherein there is Sri Krishna, and wherein there is Arjuna, there is definitely going to be victory. Yatra Yogeshwara Krishna, Yatra Partho Dhanudra, Tatra Shri Vijayo Bhavati. Yeh Bhagavad Gita ka last shloka hai, aur bachpan se sunte aa rahe. What's this Krishna? Krishna is purity of mind. And what is Arjuna, Dhanurdhara? He is the person who executed things, the hands of the person. In nutshell, we can say, if Krishna acted as a charioteer and Arjuna put those things in right direction, yani agar aapki buddhi sahi nahi hai, aapke haath bhi bekaar hai. हाथों को कंट्रोल करने के लिए भगवान ने बुद्धि दी है. सारथी भगवान बने, काम करने वाला अर्जुन रहा. देयर इज अ नीड ऑफ कंसिस्टेंसी बिटवीन द टू. योर माइंड, योर एक्शंस, दे शुड गो इन वन लाइन. इफ दे आर नॉट इन वन लाइन, देयर इज एवरी पॉसिबिलिटी ऑफ लीविंग रॉन्ग रिजल्ट्स. प्योरिटी ऑफ थॉट and purity of action for human can be applied to countries at macroeconomic sense if the intentions of government are good, niti, or agar uska execution bhi sahi hai, tabhi to khushhali hai. Customarily in economics we have been taught three economic systems, that is so-called socialism, capitalism, and mixed economy. Briefly, I will be telling today. When we talk of socialism, so-called socialism, basically it's based on negativity, and the last nail in the coffin of socialism was in 1990, when it got devastated worldwide for its lack of compatibility with human behavior, for its lack of compatibility with human ethos. It degenerated worldwide. And the result is that in 1919, Russia, erstwhile USSR, disintegrated. Then came China, became communist country, but capitalist friendly communist country. A new term that was coined. Then the turmoil started in 2008 in capitalist countries. From 2008, America is not finding its way. What I mean to say to you is, Europe is in turmoil. America itself has started to have no protectionist approach. The outcome somewhere comes to one's mind is that that too was not a proper model. Had it been a proper model, it would have lasted for years to come. Self-interest always leads to devastation. It gave birth to new terms like smart worker, not hard worker. It led to psychophantic things, ultimately resulting nowhere. Chaos. In communistic countries, it has also, over the time period, devastated and led us nowhere. That's why it failed. The third experiment was that of India. J.M. Keynes had said, you may wear others' clothes, but it's not definite that they may suit you. That's mixed economy. We have seen, on the one hand, we had missiles, and on the other hand, there were not even toilets. That's the crux of the things. On the one hand, we were pursuing the hot spots of the world, and on the other hand, we don't have the basic facilities. Now, in these three setups, there is an urgency for a system which would be long-lasting, which will be, aaj aapne kai students se padha hoga, triple bottom line, 94 mein banaya gaya, people, planet, and profit for organizations. This is what we have been doing from centuries. Why not to be
सोशलिज्म तो जो कहा जाता है दूसरा बढ़े उसको नीचे कर लो, नहीं, सोशलिज्म का मतलब होता सर्वे सुखिनां भवन्तु, सभी को सुखी रहना चाहिए। अगर कोई अपनी मेहनत से आगे बढ़ रहा है उसको डाउन करना कोई सोशलिज्म नहीं होता, ये नेगेटिव थिंकिंग है। और नेगेटिव थिंकिंग जब आपकी है, मैंने पहले आपको गीता का श्लोक बताया, उसके हिसाब से अगर आपकी नेगेटिव थिंकिंग है आपके एक्शन भी नेगेटिव होंगे। अगर आपके एक्शन नेगेटिव होंगे तो आप सोच ही नहीं सकते दूसरे को मैं हेल्प करूं, ये तो मिथ्याचारी है। दूसरी बात मैंने कहा था कैपिटलिज्म, हर कोई सेल्फ इंटरेस्ट बनाएगा तो जिसका नहीं बनता वो बेचारा तो मारा गया। हमारे एक टीचर ने कहा था जब मैंने यहां ज्वाइन किया था, कह दिया था कि बीएल महाजन जी ने कहा था कि कारीगर के सर्टिफिकेटों से पहचान नहीं होती, कारीगर के हाथों से पहचान होती है, उसके हाथ में कितने इकट्ठे पड़े हुए। एंड दैट इज द वे वी बिलीव इन इंडिया, दैट इज द वे वी shall believe in India. That's the way that speaks that there is need for an alternative model. The world is seeing towards India. The world is seeing towards India for new thinking. क्योंकि जब जब world को जरूरत पड़ी India से ही solutions मिली problems को। और आज जब Europe turmoil में है, जब America बढ़ नहीं रहा, जब China का growth भी रुका हुआ है, जब इंडिया का भी एक्सपोर्ट सेक्टर नहीं बढ़ रहा है, क्यों? वर्ल्ड में डिमांड नहीं है। जो तीन मॉडल हमने कहे, सोशलिज्म, कैपिटलिज्म और मिक्सर, तीनों में त्रुटियां है, तो जरूरत पड़ रही है कि आज हमें चाणक्य के शब्दों की जरूरत है। आज की डेट में हम फिर से रिसोर्ट करेंगे उन्हीं तरीकों को जहां से हमारे बिजनेसमैन, मैं कल ही पढ़ रहा था टाटा सन्स के बारे में, 150 साल पुरानी कंपनी, इसी से विराम दूंगा लेकिन यह एग्जाम्पल जरूर बताना चाहता हूं क्योंकि ट्रिपल बॉटम लाइन वर्ड बताया आपको 94 में जो बताया गया उससे मिलता हुआ एग्जाम्पल हमें टाटा से मिलता है। टाटा सन्स का 80% शेयर्स आर विद चैरिटेबल यूनिट्स and it's an organization which is running from 150 years. That says that Indian businessmen were much conscious of CSR and other things before the advent of these terms, the modern lollipops that have been put in the perspective. We have got Birla group still, which has been with profit from years together and going on and going on. और उनकी बुक भी अगर किसने पढ़ी होगी जिसने बिजनेस के बारे में लिखा है तो आप समझ जाएंगे कि बिजनेस का एक और पर्सपेक्टिव भी है, इकोनॉमिक ग्रोथ का एक और पर्सपेक्टिव भी है। आज के डेलिब्रेशंस में मैं इतना ही चाहूंगा कि चूंकि हमारे सामने ऐसे ऐसे विद्वान हैं जिनके सामने मैं तो कहीं एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा हूं, हमारे चेयरमैन साहब हमेशा बोलते रहते किसी ना किसी विषय पर और हर बार एक थॉट प्रोवोकिंग चीज हमारे सामने रखते हैं आज, और साथ में जो हमारे बाकी स्पीकर्स भी है जिन्होंने अपने अपने लेवल पे एक शिखर पे पहुंचे हुए हैं उनके सुनने का मौका मिल रहा है, ये बहुत फ्रॉम माई इनर फीलिंग्स आई फील दिस इज अ गुड चांस फॉर ऑल ऑफ अस टू अंडरस्टैंड अ पर्सपेक्टिव। और साथ में कल चेयरमैन साहब से मेरी बात हुई थी, फाउंडर चेयरमैन साहब से, उन्होंने बताया था कि हमें चाहिए स्टूडेंट जो समझ जाता है चीजों को, खाली सारे आप देख रहे हैं हमने ओनली एमबीए इन्वॉल्व किया, बीबीए नहीं, बीकॉम नहीं, बीजीएमसी नहीं, ऑल्दो स्टूडेंट्स वर ईगर यस्टरडे आई कन मेट देम, नहीं भाई हमें सिर्फ चाहिए एक सीरियस थिंकर सुनने वाला और जो रिएक्ट करेगा, जो इसलिए मैं कह रहा हूं जहां पे भी कोई प्रॉब्लम हो समझने में डू कन्वे इट एंड ट्राई टू पुट इट इन यूर लाइफ। Believe me, एक ही शब्द को अगर आप लाइफ में उतारेंगे इट विल हेल्प योर लॉट। इट्स नॉट दैट सिंपल रीडिंग बुक्स मेक्स अस ग्रेट, इट्स बाय प्रैक्टिसिंग थिंग्स दैट वन कैन बी ग्रेट। दैट्स माय वर्ड्स, विद दीज वर्ड्स आई वेलकम ऑल द स्टूडेंट्स, ऑल द डिग्निटरीज ऑन द डायस ऑफ द डायस एंड ऑर्गेनाइजर्स फॉर having such a summit in the premises of Maharaja Agarsen Institute of Management Studies. With these words, my respects to all, and I
welcome all. Thank you very much. Thank you, sir. Moving further, let me introduce our chief guest of the day. Govindacharya ji is a RSS Pracharak, environmental, social, and a political activist, and an economic thinker par excellence. Sir became a member of the Bharatiya Janata Party in 1988, and for a period until 2000, he served as its general secretary. Today, away from the glare, Govindacharya ji is quietly working towards fulfilling his vision of Bharat and focusing on rewriting the constitution with a Bharatiya emphasis. I request Shri K.N. Govindacharya ji to kindly address the gathering of the day. A big round of applause, please. वसुदेव सुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदं कृष्णं वंदे जगद्गुरुं आज के इस विशिष्ट संविमर्श में मंच पर विराजमान इस संस्थान के कुलाधिपति आदरणीय नंद किशोर जी समेत स्वनामधन्य विशिष्ट महानुभाव यहाँ समुपस्थित वरिष्ठ जन मातृशक्ति और साथियों पूरी तरह से सुनने के इरादे से आया था लेकिन कुछ बातें आपको कहूँ इतनी ही बात सोच रहा हूँ शेष तो जो विशेष अपने अपने विषय के मूर्धन्य लोग हैं उनको आपके साथ मैं भी सुनना चाहूँगा इस इरादे से ही यहाँ आया बात चली है इकोनॉमिक्स के संदर्भ में तो इकोनॉमिक्स स्वयं में साध्य तो नहीं हो सकता साधन हो सकता है लेकिन कई बार ऐसी करते करते आदत सी बन जाती है कि हम साधन को साध्य समझने लगते हैं जैसे रुपया रुपया तो सुख के लिए साधन है ना लेकिन जिस सुख की बात हम सोचते उसके लिए साधन है रुपया मानते रुपया कमाने में लग जाते हैं तो स्थिति तो ऐसी अपनी बना लेते हैं सुख तो कहीं दूर छूट जाता है रुपया ही रह जाता है और उस रुपये को कमाते कमाते उस रुपये का उपभोग करने का सामर्थ्य और अवकाश दोनों खो देते हैं जब ऐसा होता है तब लगता है कि रुपया स्वयं में साध्य हो गया है क्या साधन के बदले इकोनॉमिक्स का भी ऐसा ही भैया सबको ठीक ढंग से सुखी शांत समृद्ध जिंदगी गुजारने के लिए इकोनॉमिक्स एक टूल हुआ ना उसका विचार उस ढंग से करना होगा तो किस चीज का सुख का सुख किस में है व्यक्ति में है कि वस्तु में है अगर वस्तु में है तो भाई 25 रसगुल्ला किसी तरह खा लिए अब 26वां रसगुल्ला उतना ही मीठा होने के बाद भी नहीं हमें नहीं चाहिए ऐसा आदमी कह देता है अगर सुख रसगुल्ला में होता तो 26वां भी उसको उतना ही मीठा स्वादिष्ट लगना चाहिए था जितना पहला लगता लेकिन वो नकार देता है इसका मतलब सुख वस्तु में नहीं है व्यक्ति में है सुख एक भाव है सुख एक स्थिति है ये अगर हम समझते हैं तो अगला कदम बढ़ेगा सुख क्या शरीर का ही है
क्या वो कारण होता है कि माँ के इलाज के लिए रात भर अस्पताल रहना पड़ा, जगे ही रहना पड़ा, अगले दिन सुबह मनुष्य दुखी नहीं होता कि बाप रे रात भर जगना पड़ा, उसे अच्छा लगता है। तो अच्छा लगना और रात भर जगना दोनों परस्पर विरोधी लगने के बाद भी एक है कि नहीं? इसलिए सुख के बारे में जब सोचे तो दो हिस्से बनेंगे, एक है शरीर, दूसरा है जीवन। दोनों सुखी हो यही सब चाहेंगे, केवल शरीर को सुखी बना दें तो काम नहीं बनता, जीवन भी सुखी हो। जीवन सुखी कैसे होगा? तो जब हम जिसके भी संपर्क में आते हैं, सांप का पड़ता है, उसमें हमारे दोनों के व्यवहार के कारण हम भी सुखी हों, अच्छा अनुभव करें, वो भी अच्छा अनुभव करें। तो हम भी अच्छा अनुभव करें, वो भी अच्छा अनुभव करें, इसको कहते हैं उभय तृप्ति, दोनों तृप्त हो जाए। अब ये जिसके जिसके सांपके की बात मैंने कही है, जैसे मित्रों, अब मित्र लोगों में हम ही हमेशा डोमिनेट करते रहें तो क्या वो अच्छा अनुभव करेगा? कभी कंसीड भी तो करना चाहिए। तो उभय तृप्ति इसी को कहते हैं कि भैया मैं भी प्रसन्न हो, वो भी प्रसन्न हो, वे तब तो प्रसन्नता, एक तरफा हुआ तो प्रसन्नता नहीं। इसलिए इसको आप जब सोचते चलेंगे तो लगेगा हमारा परिवार से संपर्क आता है, उभय तृप्ति वहां भी, समाज से सांपका पड़ता है। अब पाकिस्तान के खिलाफ कोई नीति बन गई और युद्ध ही चढ़ गया तो पाकिस्तान का हवाई जहाज ये तो नहीं सोचेगा ना, अरे ये तो बेचारे लोग विद्यार्थी हैं, यहाँ बम न गिराओ, थोड़ा आगे बढ़ जाओ ना। तो हमारे हित अनहित सब जुड़े हुए हैं ना, इसलिए समाज भी सुखी रहे, हम भी सुखी रहें। फिर अगली बात आएगी प्रकृति से, प्रकृति भी ठीक रहे तभी तो हम ठीक रहेंगे। हम ही ठीक रहे के चक्कर में प्रकृति को ही बिगाड़ लिया तो ना हम सुखी ना वो सुखी। तो जिस जिस से सांप का हमारा पड़ता है, सबके साथ उभय तृप्ति का संबंध जीवन में बने तो जीवन में समाधान हो जाए। अब ये सब करने के लिए जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। अगर हम समझें कि सब में भगवान है तो हमारा व्यवहार एक तरह का होगा, और अगर लगे मैं ही मैं हूं, हमारा व्यवहार और एक तरह का होगा। तो इसको कहते हैं फिलॉसफी। तो फिलॉसफी में से निकलती है आइडियोलॉजी, आइडियोलॉजी में से निकलती है गोल ऑफ लाइफ, गोल ऑफ लाइफ में से बनता है वैल्यूज ऑफ लाइफ, सही गलत का बोध, उचित अनुचित का बोध। वैल्यूज ऑफ लाइफ में से बनेगा आइडियल्स ऑफ लाइफ, किनका हम अच्छा माने किनको। उसमें से आएगी बात सामान्य व्यक्तियों की लाइफस्टाइल, और लाइफस्टाइल को एकॉम्प्लिश करने के लिए जो टूल है वो है पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स, और उस पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स को आउटपुट ऑप्टिमाइजेशन के लिए दो और सहायक उपकरण हो जाते हैं, टेक्नोलॉजी और मैनेजमेंट। इस कंटेक्स्ट में हम इकोनॉमिक्स को समझने की कोशिश करें, तब समझ में आएगा कि साधनों का सबसे अधिक ठीक ढंग से व्यक्ति के हित के लिए उपयोग, ये उसमें से बताएगी। ये सब हम लोग पढ़ते होंगे, मेरा उसमें इतना कहना है मित्रों, चाहे इकोनॉमी हो चाहे इकोलॉजी, एथिक्स के साथ मेल नहीं बिठाएंगे तो काम नहीं चलेगा। टेक्नोलॉजी भी ऐसी ही वरेण्य होगी जो इकोनॉमी, इकोलॉजी और एथिक्स तीनों का संतुलन बिठा पाने, नहीं तो क्या हुआ? नहीं तो हमने जिस तरह से सोचा, पिछले 500 साल में दुनिया में बहुत गड़बड़ हो गई है। 500 साल में गड़बड़ी ये हो गई कि दो ऐसे विचार आए कि जब कोलंबस पहुंच गया था अमेरिका में, तब से शुरू हो गया उपनिवेशवाद, कॉलोनियलिज्म। कॉलोनियलिज्म में स्वाभाविक था एक्सप्लॉयटेशन, अपने बारे में सोचे ना, दूसरे को तो नष्ट हो जाए तो हो जाए, दूसरे की कीमत पर भी अपने बारे में सोचना, ये कॉलोनियलिज्म के अंतर्गत बना। उसमें सुपीरियॉरिटी क्या डिसाइड करेगी? तो हथियार, तो हथियारवाद आ गया।
फिर हथियारवाद आ गया, उसके बाद ये हथियार की मिल्कियत किसकी, तब आ गया सरकारवाद, सब कुछ सरकार के हवाले करो। उसके बाद और आगे बढ़ा तो लगा कि नहीं, इसमें से आगे बढ़ी बात तो बाजारवाद आ गया। और बाजारवाद सरकारवाद दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू, क्योंकि दोनों मनुष्य को केवल भौतिक वस्तु मानते हैं, मनुष्य को केवल शरीर मानते हैं, प्रकृति को जड़ मानते हैं, मनुष्य के लिए ही है ये सब मानकर एक्सप्लाइटेशन नेचुरल है, लेजिटिमेट है मनुष्य के सुख के लिए, ये वो मानते हैं। इसके कारण पड़ोस पास सब चीजें खत्म होती चली गई, और ऐसी स्थिति में आज दुनिया एक संक्रमण में खड़ी हुई है। कभी लोग बताएंगे आपको, भैया पिछले 5000 साल में जितना बदलाव नहीं हुआ ना, उससे ज्यादा तेजी से पिछले 500 साल में बदलाव हुआ, इसमें किताबें लिखी गई हैं, 5000 years and 500 years, लास्ट 500 years के ये ज़्यादा गतिशील हुआ है। और होते होते स्थिति कहाँ तक पहुँच गई कि 20 वर्ष पहले पूरी दुनिया में अच्छाई के लिए सोचने वाले लोगों का भी परिणाम नहीं आया कुछ भी। 20 वर्षों में 70% एसेट्स 30% के पास जो थे वो अब बढ़कर 80% एसेट्स 20% के पास पहुँच गए। $125 से कम में पहले लगभग 65 करोड़ लोग थे दुनिया में जो जीते थे नीचे गरीबी की, आज 135 करोड़ लोग जीते हैं उसी लेवल पर। तो विषमता बढ़ी है, नारी और कमजोर वर्ग के प्रति अन्याय अत्याचार बढ़े हैं, प्रकृति विनष्ट होती गई है, इसलिए ग्लोबल वार्मिंग क्लाइमेट चेंज क्या क्या शब्द सब अप्रचलित हो चले हैं। ये सब किस्सा अगर हुआ है तो आज आवश्यकता है एक पैराडाइम शिफ्ट की। अभी तक 500 वर्षों में जो विकास की कोशिश हुई, एक तो भौतिक विकास और दूसरा उसका टारगेट बिंदु मनुष्य। मनुष्य के लिए अगर ठीक है तो प्रकृति भाड़ में जाए, संतुलन बिठाना नहीं आया, फिर व्यक्ति भी मनुष्य भी क्या तो मैं केवल, तो उसका नतीजा क्या होगा, परिवार समाज सारी ही इकाइयां खत्म होंगी। उसमें से क्या होगा, या तो राज्य केंद्रित समाज बनेगा, या बाजार केंद्रित समाज बनेगा, या फिर बैंक केंद्रित समाज बनेगा। समाज की पारस्परिकता क्वेश्चनेबल हो गई है। ये जो पिछले 500 वर्षों की स्थिति बनी है, अब एक पैराडाइम शिफ्ट का अवसर आया है, जिसमें मेरा मानना है कि पहले का पैराडाइम था एंथ्रोपोसेंट्रिक डेवलपमेंट, मानव केंद्रित विकास। अब आगे का जमाने का तकाजा है इकोसेंट्रिक डेवलपमेंट, प्रकृति केंद्रित विकास। इसमें से पहले वाले उसमें से जीडीपी ग्रोथ रेट यही पैमाना होता था डेवलपमेंट का, आगे का पैमाना होना चाहिए कि जमीन में बिना जहर घोले हम अगर अच्छा उत्पादन पा सके तो विकास। वाटर टेबल नीचे चला गया था, वो वापस आया ऊपर, तब तो विकास। फॉरेस्ट कवर बढ़ा, बायोडाइवर्सिटी बढ़ी, तब तो विकास। मनुष्य मवेशी अनुपात में मवेशी बढ़े, तब विकास। फिर मनुष्य को वेलबीइंग के साथ सुख की अनुभूति हो, वो तो तभी होगी जब वो अपना बैलेंस शीट ठीक करे। बैलेंस शीट क्या होगी, मेरा इतना ही निवेदन है, हमारे देश की स्थिति परंपरा के अनुरूप हमने माँ पिता गुरुजन और प्रकृति समाज एक तरफ ये लिख लीजिए, दूसरी तरफ दो कॉलम बना लीजिए, एक तो लिया, माँ से कितना लिया, पिताजी से कितना लिया, गुरुजनों से कितना लिया, समाज से कितना लिया, प्रकृति से कितना लिया, और दूसरा कॉलम बनाइए दिया, हमने माँ से संदर्भ में कितना दिया है, पिताजी के संदर्भ में कितना दिया है, नाम यश पिताजी चाहते थे हमने दिया है क्या, समाज से हमने जो लिया हमने कितना दिया, प्रकृति से हमने जो लिया, सांस भी लिया, हवा जल वायु प्रकाश सब तो लिया,
हमको हमने कितना दिया। और उसी तरह से प्रकृति, समाज, परिवार, माँ बाप और खुद। एक बार बैलेंस शीट बना के देखिए तो स्पष्ट होगा कि यह पैराडाइम जो एंथ्रोपोसेंट्रिक था वो फॉल्टी पैराडाइम था। उसका वो नतीजा होना ही था जिसके बारे में आज अनेक वक्ता इस बार विषय में आपको प्रकाश डालेंगे। तब अगर माँ और बाप के संदर्भ में सोचना शुरू करेंगे तो परिवार इकाई की महत्ता समझ में आएगी। लिया और दिया का बैलेंस शीट जब बनाने लगेंगे तो सेविंग्स की समझ आएगी। सेविंग्स में से प्रॉस्पेरिटी एंड हैप्पीनेस है ये तब समझ में आएगा। और परिवार बेसिक इकाई का क्या इंपॉर्टेंस है हमारे इवोल्यूशन में ये तब समझ में आएगा। तब समझ में आएगा कि सोशल सिक्योरिटीज के बल पर जो वेस्टर्न सोसाइटीज आज तक करने कोशिश कर रही थी वेलबींग के बारे में वो नहीं चल रहा है। तब समझ में आएगा कि इकोनॉमिक ग्रोथ भले ही हो जाए सोशल इंडिकेटर्स डिपिंग डाउन ही होते जा रहे हैं। समाज टूट रहा है, परिवार टूट रहा है, अकेलापन बढ़ रहा है, डिप्रेशन की गोलियों की खपत बढ़ रही है, दवाइयों की खपत बीमारियों के कारण बढ़ रही है। कुल जमा देखेंगे तो नेगेटिव में आता है बैलेंस शीट। इस सब का जब आप इवैल्यूएशन करेंगे, हमारे जो आए हुए लोग हैं बहुत जानकार लोग हैं, वे इन सारे विषयों के बारे में दुनिया भर की जानकारियों के साथ आपको लैस करेंगे। तब समझ में आएगा कि आज की बहुत बड़ी ज़रूरत है एक सिविलाइजेशनल स्टडीज़ की ओर हम मुड़ें। क्यों? क्योंकि तब समझ में आएगा कि भारत का बहुत बड़ा पोटेंशियल है इस ट्रांजिशनल पीरियड में, इस पैराडाइम शिफ्ट की आवश्यकता में सबसे इफेक्टिव रोल अगर निभा सकता है तो भारत, वो भी अपने ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट्स के कारण, ट्रेडिशनल सिस्टम्स के कारण वो ज़्यादा बड़ा रोल निभा सकता है। और उस बड़े रोल निभाने के लिए मैं कहूँगा दो बातें आप भी सोचिएगा। एक, भारत को भारत के नज़रिए से देखें समझें, ना कि यूरोप के नज़रिए से देखें। तब लगेगा कि जो हमारे लिए स्वॉट एनालिसिस की गई थी वो गलत थी। स्ट्रेंथ को हमें वीकनेस समझाया गया, वीकनेस को हमें स्ट्रेंथ बता दिया गया। तो स्वॉट एनालिसिस जब ठीक हो जाएगी तो हम तय करेंगे कि हमको किन बातों को बढ़ाना है, किन बातों को घटाना है। और तब समझ में आएगा उसको मॉडल्स और मॉड्यूल्स के रूप में कैसे कन्वर्ट करना है। फिर उसके लिए इंसेंटिव्स क्या होंगे, डिसइंसेंटिव्स क्या होंगे, पॉलिसी इनिशिएटिव्स क्या होंगे, उसमें से समझ में आएगी बात। इसलिए उसमें जब आप करेंगे तो उसकी पहली ज़रूरत है एक डीकॉलोनाइजेशन ऑफ माइंड। जैसे कितनों को मालूम है कि भारत में बायोडाइवर्सिटी इतनी ज़्यादा है कि 2% लैंड मास में 16% फ्लोरा एंड फाउना है। कितनों को मालूम है हमारे देश में 127 इको एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स हैं। तो तब मालूम पड़ेगा कि इतनी डाइवर्सिटी हमारी विशेषता है। और ये डाइवर्सिटीज को सिंथेसाइज करने की जो कला भारत की है वो और किसी की नहीं है। तब समझ में आएगा कि भारत में जो कहा गया 33 करोड़ देवी देवता, एक देवी देवता का आग्रह नहीं। तब समझ में आएगा कि डाइवर्सिटी के साथ चलने का जो सहज स्वभाव भारत का है ये भारत की स्ट्रेंथ है। उसको प्रमोट करने के लिए और क्या क्या किया जाए, ये सारे पहलू को कवर करता हुआ सिविलाइजेशनल स्टडीज़ की ज़रूरत है, जिसमें डीकॉलोनाइजेशन ऑफ माइंड है, जिसमें लिबरेशन अपना हो पहले। क्यों? क्योंकि हम प्रिजनर्स ऑफ परसेप्शनल डिस्टॉर्शंस ऑफ हिस्ट्री हो गए हैं। जैसा मैंने कहा स्वॉट में स्ट्रेंथ को वीकनेस, वीकनेस को स्ट्रेंथ बनाकर बताया गया। तो हम अपने को अपने तय समझने की कोशिश करें, सेल्फ इमेज हमारी अपनी नज़र में हम करेक्ट कर लें। जैसे कई बार दिखता पड़ है ना, टेढ़ा मेढ़ा अपना ही चेहरा विशेष प्रकार के आयनों में दिखता है,
वही सही प्रकार के आईने में देखेंगे तो अपना चेहरा बेहतर ठीक दिखाई पड़ेगा जैसे हैं। वैसे ही आज आवश्यकता है लिबरेशन की दो बातों से, कॉलोनाइजेशन ऑफ माइंड से और परसेप्शनल डिस्टॉर्शंस ऑफ हिस्ट्री से। हम अपने को अपने ढंग से सही समझ लें, ये पहली शुरुआत होगी जिसके कारण हम अपना कॉन्ट्रीब्यूटरी रोल क्या हो सकता है इन द सिविलाइजेशनल एस्पेक्ट एंड पर्टिकुलरली इन द इकोनॉमिक एस्पेक्ट, जिसके बारे में हमारे बहुत से मित्र पढ़े हुए लोग हैं, वो आपको हमसे बहुत अच्छी तरह बता सकेंगे। शुभकामनाओं के साथ मैं अपनी बात पूरी करता हूँ। Govindacharya ji has very rightly said that in this rat race of money, we have lost touch with our intrinsic value system. He has left with a very important message for all of us, finding the link between economics and ethics, finding the link between savings and happiness is definitely the need of the hour. Thank you, sir. Our another prominent speaker, Professor B.B. Chakravarti, Professor I.M. Calcutta, has also arrived. Sir, I request you to please join us on the dais. Please welcome, sir. I request Professor Nilima Sharma, Director MAIMS, to please welcome Professor B.B. Chakravarti. Thank you, sir. Thank you, ma'am. It is an honor to have Dr. Nand Kishore Garg ji, an academician and a well-known socialist amongst us. Driven by the desire to make significant contribution towards education sector, Dr. Nand Kishore Garg brought like-minded philanthropists under one umbrella to start various educational institutions, including Maharaja Agrasen University in Himachal Pradesh. It was under his flagship that Kautilya International Foundation was established in 2016. The foundation analyzes the various economic models of different schools of thought and tries to find out their relevance in the current scenario. I now invite Dr. Nand Kishore Garg to deliver his presidential remarks and share his valuable views with us. आदरणीय श्री गोविंदाचार्य जी, प्रोफेसर बीबी चक्रवर्ती जी, श्री सभापति जी, श्री दीपक जी, डॉक्टर भट्ट, प्रोफेसर गोयल, पिछले कई दिन से, लगभग सवा साल से, भारत का जो अर्थचिंतन है और आज हम जिस स्थान पर पहुंच गए हैं उसके ऊपर, क्योंकि मैं ना तो इकोनॉमिक्स का विद्यार्थी रहा, मैं साइंस का विद्यार्थी रहा, परंतु व्यापारी परिवार से हूं, तो इसलिए पिछले 30-40 साल से ये ज़रूर सोचता था कि हम दूसरे पैमाने पर, दूसरों के पैमाने पर, दूसरों के चश्मे से ही अपने को देख देख कर, लगभग 70 साल हमने अब बिता दिए हैं और 800-900 साल पहले अनेकों राजाओं के समझो, विदेशियों के समझो, उनके राज में रहते हुए हमने अपना सब लुटाने का काम किया और ठीक कैसे होगा, क्योंकि कमज़ोर की बात कोई सुनता नहीं। तो जब तक हम कमज़ोर रहेंगे, जब तक हमारा कोई भी चिंतन हो उसको मान्यता कोई देगा नहीं। इसलिए बरसों से हम लोग सब लगे हुए हैं कि हम पहले मजबूत होंगे तो हमारी सब चीज़ों को लोग मान्यता देंगे। जिस
देश ने विदेशों को गिनती से लेकर और अंतरिक्ष सब कुछ पहले ही बताया, आज वो दूसरों के चश्मे से हम देख रहे हैं कि जीडीपी क्या होती है, ग्रोथ क्या होती है। एक ही साल के अंदर कोई चीज़ 1 रुपये किलो भी बिक जाए भारत में और 100 रुपये किलो भी बिक जाए, चना 3 महीने पहले 150 रुपये किलो बिक जाए या फिर 50 हो या अरहर की दाल, तो कैसा देश हो गया जिसके अंदर कोई क्वेश्चन तो है ही नहीं कि 2-3% की शॉर्टेज हो जाए तो हमारे काबू में नहीं आती, 5-4% का सरप्लस हो जाए तो किसान और वो सब रोते हुए नजर आएंगे। तो ना तो मीडिया इसको समझ पा रहा है, ना भारत का जो सो कॉल्ड ब्यूरोक्रेट समझ पा रहे हैं, ना इस देश के पॉलिटिकल लोग समझ पा रहे हैं कि इन सब चीज़ों से निकला कैसे जाए, जबकि हमने पहले ही इन सब चीज़ों को हजारों साल के अंदर इनके अंदर से रास्ते निकाले हुए थे। महाराजा अग्रसेन जी भी कैसे ही राजा हुए हैं लगभग 5100 वर्ष पूर्व, जिन्होंने इस देश के अंदर किस भाव संभाव से लोगों को एक रिपब्लिक के अंदर सबका सम्मान करते हुए, सबको साथ लेके होते हुए, सब खुशहाल हों, सुखी हों, क्योंकि अभी जो गोविंद जी ने बताया कि सुखी होना सबकी इच्छा है, रास्ते कौन से हों उसके लिए भटकाव है। तो अर्थचिंतन में भी जो हमारी प्राचीन मान्यताएं थी कि कम से कम उपभोग करके अधिक से अधिक लोगों तक चीज़ें पहुँचें, आज इससे उल्टी डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो जो कुछ हो रहा है वो स्वाभाविक है। इसलिए आज हमारे विद्वान पूरे देश से आए हुए हैं, कोयम्बटूर से भी आए हुए हैं सभापति जी, पुणे से हमारे दीपक जी आए हैं, अभी कोलकाता से चक्रवर्ती जी आए हैं, और गोविंद जी तो पूरे देश में ही घूमते रहे और सारे देश की नब्ज को पहचानते हैं, नब्ज को पकड़ते हैं, पिल्ले जी आए हुए हैं, ये सब विद्वान लोग हैं जो लीक से हटकर सोचना जिन्होंने शुरू किया है। बहुत मुश्किल काम है कि एक एस्टेब्लिश लीक पर चलना, बनी हुई सड़क पर चलना या रेलवे लाइन पर चलना बहुत आसान है, परंतु पुराने पद चिन्हों को ढूंढना और उन पर चलने की कोशिश करना एक बहुत मुश्किल काम है, और इस मुश्किल काम को करने के लिए जो लोग आके हैं तो वही इतिहास बनाएंगे। हमारा इतिहास स्वर्णिम था, उन सब चीज़ों को आप ग्रेजुएट से ऊपर के विद्यार्थी हैं, अब चाणक्य कौन था किसी को आज पढ़ने की फुर्सत नहीं, माँ बाप को पता नहीं, शिक्षा पद्धति में नहीं, तो इसलिए चाणक्य कौन था, क्या उसने बताया था, कैसा अर्थव्यवस्था हो उसने क्या बताई थी, महाराजा अग्रसेन जी अपने राज में जो आते थे उनके बिना घर वालों को मकान कैसे बने, तो एक एक ईंट सब आपस में सहकारिता के भाव से दे देते थे, उसको सहयोग करने के लिए एक मुद्रा उस समय दे देते थे। तो अपना काम करे, व्यापार करे, खेती करे, तो सब चीज़ों के अंदर एक समभाव था। तो आज की तारीख में ये सब जो टूटा फूटा हुआ चीज़ें हैं, इसमें से एक एक्सट्रीम पर हम बड़े ग्लोबलाइजेशन की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़े 1990 के बाद, और सारा विश्व एक गांव है ये कल्पना हमने कर ली, यूटोपियन आइडियाज़ होते हैं उनके ऊपर हम सोचते बहुत है, वो संभव नहीं, आज उसकी मुझे लगता है फिर रिवर्स गियर में गाड़ी लग गई है, चाहे ट्रंप के आने से लगी हो या अभी यूरोप के अंदर जो कुछ उथल पुथल हो रही है, होने वाली है, वो सब फिर ये बता रहे हैं कि अंत में सुख कहाँ है वही ढूंढ रहा है व्यक्ति, और सुख है कम से कम उपभोग करके सबसे दूसरों की भी चिंता करना। मेरे देखते देखते 50 वर्ष पूर्व पूरे परिवार में 1-2 व्यक्ति कमाता था, बाकी सब आराम से उसको मिल बाँट कर खाते थे, आज पूरा का पूरा परिवार कमा रहा है, हस्बैंड वाइफ बेटे सब लगे हुए हैं, उसके बाद सुखी कहीं नज़र नहीं आते। हमारा तो हर तरह के लोगों से उठना बैठना है, गरीब से गरीब लोगों से मिलते हैं और अमीर से अमीर लोगों के साथ भी बैठते हैं, मैं वो ढूंढ रहा हूँ कि कोई व्यक्ति अकेले में जब उससे पूछता हूँ तो मुझे लगता है सुखी व्यक्ति नहीं है। इस अंधी दौड़ में हम लोग दौड़ में लगे हुए हैं, इसलिए भारतीय पद्धति से जो अभी तीनों भट्ट साहब ने भी कोशिश की बताने की, चौथा चिंतन फिर हमारा ही है, जिसके लिए थोड़ा बहुत काम दिशा के रूप में दीनदयाल उपाध्याय जी ने किया था, जिनका शताब्दी वर्ष मना रहे हैं, उसके ऊपर दत्तोपन्त ठेंगड़ी जी ने बहुत काम किया, वो सबको जिनको पढ़ने का शौक हो तो ऐसी पुस्तकें हमारे ब्लॉक नंबर 9 में जो पुस्तकालय बनाए उसके अंदर हैं, और थोड़ा अलग हटके आप पढ़ेंगे तो आपको अब जीवन में आप अच्छे मैनेजमेंट MBA के विद्यार्थी सीनियर लोग हैं,
आपका जीवन आपके सामने 50-60 साल का है, थोड़ा नई सोच के चलेंगे तो भारत का उद्योग भी फिर से फले फूलेगा, भारत का व्यापार भी बढ़ेगा और हमारा जो हिस्सा विश्व व्यापार में कभी 25-30% तक होता था, जो 2-3% पर टिका हुआ है, ये भी बढ़ेगा और हमारे देश के अंदर समृद्धि आएगी और उस समृद्धि भी सम रूप में आए, सब तक पहुँचे। ये नहीं कि पूरे देश के अंदर 5-10% लोगों के पास सारी वेल्थ इकट्ठी हो जाए तो समृद्धि नहीं है वो। यदि टाटा 3 लाख करोड़ का हो जाए तो उससे समृद्धि नहीं आएगी। समृद्धि जब आएगी, सबको रोटी कपड़ा मकान मिले, सबको इन चिंताओं से मुक्त होकर जब वो सोचेगा काम करेगा तो निश्चित तौर पर ये बहुत बड़ा देश जिसकी डाइवर्सिटी, जिसकी एक अनेकता में ही एकता है, जिसका अभी गोविंद जी ने बताया कि हमारी डाइवर्सिटी कितनी है और कितना उसका असर पड़ता है फिर से जाने का। जो एक उदाहरण दिल्ली में ही एक बायोडाइवर्सिटी पार्क यमुना के किनारे बना है, किसी ने शायद देखा है, किसी ने अभी उस पार्क को अभी 2-3 हाथ उठे हैं। तो बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाने का विजय कपूर जी ने जब उसमें मेहनत की और यमुना के किनारे बना और उसका विकास होने के बाद उसमें चीता और ये फिर से आ जाए 300 किलोमीटर दूर से चल के, तो प्रकृति अपने आप कितना कुछ कर सकती है। एक छोटा सा उदाहरण है कि कहाँ नैनीताल से ऊपर के जंगलों से कोई पशु वहाँ तक खींचा हुआ चला आ जाए, कितना परिवर्तन हुआ होगा वहाँ की अलग अलग पेड़ पौधे और उसके विकास करने से। तो फिर से हम अपने जड़ों तक पहुँच जाएँ, उनको मजबूत करें चिंतन में भी व्यवहार में भी, तो मैं समझता हूँ कि बहुत तेज़ी से एक अच्छे समय पर हम हैं। हम उस सब चीज़ों को विटनेस कर रहे हैं कि इस देश में बहुत अच्छी चीज़ें भी हो सकती हैं, हो रही हैं। कभी सोच सकते हैं कि हमारा इसरो कल जो कुछ हुआ है, कल्पना से बाहर की चीज़ हो सकती है कि अमेरिका जैसे विकसित देश के 96-97 उसके सैटेलाइट प्लस अपने प्लस इज़राइल के प्लस नीदरलैंड के और अनेकों देशों के एक ही बार में सही दिशा में सही पहुँच जाए और काम करने लग जाए। ये आप जैसे नौजवान जो हमारे इस देश में इस शिक्षा पद्धति से जो उतनी बढ़िया नहीं है उसमें से भी निकल के आके इतना कुछ कर पा रहे हैं, तो ठीक दिशा मिल जाए इस देश को तो कितना कुछ कर सकते हैं। असीम संभावनाएं हैं, हम अपने सोच में परिवर्तन लाएं, अपने व्यवहार में परिवर्तन लाएं और केवल अपने लिए ना जीकर हम अपने कम से कम आस पड़ोस, जिसको अभी रिलेशन भी भूल गए, थोड़े दिन बाद ताऊ क्या होता है, चाचा क्या होता है, ये भी भूल जाएंगे। तो ऐसी तेजी से हम दूसरे रास्ते, गलत रास्ते पर जा रहे हैं, उससे वापस ठीक रास्ते पर चल सके। इन शुभकामनाओं के साथ पूरा दिन आप इसमें इन्वॉल्व होके सुने, इन लोगों ने जीवन अपना दिया, किसी ने 30 साल, किसी ने 40 साल, इनको इकट्ठा करना अपने आप में एक बहुत बड़ा काम था। इसके लिए अजीत जी, रविशंकर जी, भट्ट जी, सुमेधा जी और ये सभी जो लोग लगे हैं, इसमें से कुछ निकलना चाहिए, निकलेगा जब ही जब आप इन्वॉल्व होंगे, आपके एक एक के अंदर थोड़ा थोड़ा जो परिवर्तन आएगा तो मल्टीप्लाई इफेक्ट उसका अपने आप होगा। आप सबका बहुत स्वागत है, आशा करता हूँ कि आप शाम के 5-6 बजे तक इसी प्रकार इन्वॉल्व होके आज कुछ न कुछ घर लेके जाने की स्थिति में होंगे। धन्यवाद। Thank you, sir. Your words have always motivated us to strive for excellence. Sharing knowledge has helped mankind survive and evolve into a more intelligent and informed human being. In the corporate world, marked with stifling competition, knowledge sharing can be a differential factor between survival and extinction. We will continue to have more of such engaging and knowledge-driven sessions in further technical sessions of the day with speakers of great repute. We will be having Professor B.B. Chakravarti, Professor IIM Calcutta, Shri Deepa Karanjekar, a well-known economist, Dr. R.K. Pillai, Deputy Director, University of Mumbai, Dr. P. Kanak Sabhapati, a well-known professor, author and social worker, to state a few. We are grateful to esteemed speakers of the day for sharing their knowledge with us in this inaugural session. On behalf of the Institute, I take this opportunity to present a token of an appreciation to our esteemed guests. I now request Dr. Nand Kishore Garg to present a memento to Shri Govind Acharya Ji.
I request Professor M.K. Bhatt to present a memento to Dr. Nandkishore Garg ji. Thank you, sir. We are thankful to all our guests for taking out their precious time and gracing the occasion of the day. Thank you once again.